हम खेलेंगे रस गेम, हम उतरेंगे पहुँचेंगे क्योंकि हम नए नए और यहाँ पे एक स्क्वाड आई है। तो देखते हैं होता क्या है। इस स्क्वाड को हम पेलते हैं या वो हमें पेल देगी। हम 3 और वो 4। यहाँ पे स्क्वाड लेकिन कोई है नीचे और ये मेरे पे ओ स्क्वाड का कमाल दिखाया मैंने और गन लेके ही आया था। ये तो बंदा क्या बंदा है रे। आगे और फायरिंग होती हुई मैं जाऊंगा, फाइट लूंगा क्योंकि हमको तो डर नहीं है। कोचिंग की तो अपना ही इलाका है, डरने का किसी के बाप से भी नहीं, गुस्साने का। लेकिन हाँ, दिमाग लगा के। अरे तेरी बंदा कर क्या रहा था मुझे पता ही नहीं है। चला कोई नहीं, वो खड़ा था, मैं मार दे। ऐसे किल थोड़ी ना छोड़ सकते हैं। और एस्क्वेटर ये क्या, ये तो बॉट निकला। ये है ओरिजिनल प्लेयर। कहाँ पे घूम रहा है मेरे प्लेयर के साथ गोल गोल घूम रहा है। कोई नहीं, मेरा प्लेयर भी ऐसा टेंशन नहीं है, हम दोनों मिल के खेलेंगे। ओ, पर इसको पता ही नहीं चला, मैं आया मार के चला गया। कौन है रे ये? ओ तेरी बहुत हार्ड कैंपिंग। लेकिन ये गन अपनी पीछे लेके क्यों बैठा था? हाथ में नहीं थी इसकी गन, वरना मैं तो मर ही जाता। और यहाँ से पीछे से फायरिंग उठती हुई और मैं उतरा, मेरे को ड्रॉप भी दिखा। अब मैं क्या करूँ, ड्रॉप पे जाऊँ या पीछे की ओर फायरिंग लो? देखते हैं होता क्या है। काइट 98 प्लस 8x। बंदे के पास लेवल 3 हेलमेट है, अभी ड्रॉप में से निकाला। साले को कहाँ से काइट 98 से मार के गिरा नॉक करूँ। वैसे मेरी स्नाइपिंग बहुत कोई खास नहीं है, मैं बेकार हूँ, गेमर बेकार हूँ। देखना अभी जादू होने वाला है थोड़ी देर। ओ भाई साहब, नेट नहीं चल रहा। दो बार ड्राइव का बटन दबाया फिर भी। ओ तेरी बहुत स्लो नहीं थी। मैं मरूंगा, इसकी वजह से मैं ज़रूर मरूंगा। अभी मेरे को सामने से बैठ जाना चाहिए, लेकिन सबको मारने की जगह सीखनी है ना कि क्या करूँ। बंदा सामने और मैं चला जाऊँ, ऐसा तो बने ही नहीं। देखते हैं मैं उसको मारता हूँ या वो मेरे को मारता है। क्या था क्या ये, मार दिया मेरे को। ऐसा थोड़ी हो गया मैं। अब मैं मर जाऊंगा, मेरा चिकन गया। अरे कोई तो बचा लो। वाह इम्प्रेसिव। वाह ये ऐसे थोड़ी ना कोई करता है रे इंटरनेट वाले। वैसे मैं 3G पे कर रहा हूँ, ठीक है, गरीब लोग। अब मेरे को खेलनी नहीं है, पबजी नहीं खेलनी है रे। निकल निकल, ये लास्ट गेम है मेरी, इसके बाद मेरे को नहीं खेलना। अगर ये चिकन नहीं आया ना तो मैं किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहूँगा, समझ गया? मेरे को कार चलाने में बहुत मज़ा आता है। वैसे मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, फिर भी मैं कहता तो ये क्या मेरा प्लेयर क्यों कूद गया रे और उसको मार दिया। वो मैंने नहीं बोला था उसको चालू गाड़ी में से कूद जा तू। अब वो गिरा तो उसकी गलती है, मेरी कोई गलती नहीं है। और यहाँ फाइट हो रही है। अपना ये प्लेयर बहुत प्रो है, प्रियो प्लेयर लेके आया हूँ मैं अपने साथ। और यहाँ पे मेरे को पूछता पासा हुआ और मैंने उसको मारा रे। अभी और भी एक बंदा है घर में, उसको भी मैं ही पेलूंगा, ठीक है रे, समझ लो। वेट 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 कर लो रे। क्या मैं ज़्यादा बोलता हूँ ना, ठीक है, मत सुनो मेरे को, सिर्फ देखो। और यहाँ पे मेरा गलत से
यहाँ पे करना चाहिए, मेरे को बॉम्ब डालना चाहिए ना, लेकिन वो मेरे सामने है, बॉम्ब कैसे डालता हूँ? बॉम्ब डालने गया 7 सेकंड लगता है, 7 सेकंड में वो कुछ भी कर सकता है। वो अभी एक बंदा और ही देखते है, ये एक बंदा किधर है रे? ये क्या, ये कर क्या रहा है आखिरी बंदा? ऐसा कोई सोता है क्या? नहीं सोता ना, ये कैंपिंग हार्डवेयर कैंपर। इस घर में बंदे है और मेरे को अकेले जाने में बहुत मज़ा आता है। मैं अकेले जाऊंगा, मारूंगा एक एक को। वैसे फुटस्टेप तो एक ही दे रहा है, अब देखते हैं एक है या कितने हैं। मेरे को पता नहीं किधर है, शायद छत पे हो सकता है। दिख ही नहीं रहा बंदा किधर है। मैं घुस जाता हूँ। ओह ओह हो, यहाँ पे लेटा है और उसने मूली डाली है या। वाह, और ये मेरा प्लेयर क्या कर रहा है रे? उसकी हेल्थ क्यों कम हो रही है? अरे गया ये तो मूली में। वाह, इनके चलाने में मेरे को इसलिए मज़ा आता है क्योंकि अपने जो स्काउट भाई है ना, वो भी एम के चलाते हैं। और क्या एम के चलाते हैं, मैं तो उनका फ़ैन हो गया हूँ रे। अब देखते हैं वैसे एम के चलती है इतनी या नहीं चलती। चल तो कल, ओ मेरा किल कंफर्म, नॉट बैड। बंदा दिखा मेरे को, मैं मारूंगा। अगर बंदा दिखे तो छोड़ने का थोड़ी ना। एम के एटेक्स है, इतना खास मज़ा नहीं है फिर भी। अरे चलाना पड़ता है, चलाऊ पड़ी। हाँ चलाऊ पड़ी, लाइफ में थोड़ू एडजस्टमेंट करूँ पड़ी। और तो उनको लगता है कि चिकन मेरा ही है रे, चिकन चिकन मेरा। ओ ये क्या, सांप मिला मेरे को, सामने ही सांप लेता है और मेरी एक भी गोली नहीं लगती। एमके की गोली क्यों डाउन जाती है? ओ ये बोल्ड एक्शन नहीं है जो सीधी आएगी। वैसे एडब्ल्यूएम की एमओ भी डाउन होती है अगर आप फायर करते हो तो। ये एम के तो हल्की गन मेरे, और ये एक नॉक हो गया मेरे को। मैंने उसको शायद 5 गोली मारी तब जाके नॉक हुआ। हाँ मे बी ना भाई ना, अब वेट नहीं हो रहा। अब तो क्या करे, लेकिन जोन है ना। चलो चलते हैं जोन में। तो यहाँ पे एक सांप लेटा हुआ है, मैं सोचता हूँ कि उसको एमके से मारूँ और वो मेरे सामने ही है, लेकिन यहाँ पे मेरा ही सीन हो रहा है रे। एमके की एमओ खाली हो रही है क्या? चिकन डिनर, नॉट बैड। सस्ता वाला है ना, सस्ता।